फाइनली जी गुड न्यूज़ जो है वो एक्सप्रेस वे पर सफ़र करने वालों के लिए कि जी ये जो रोड काफ़ी अरसे से जो इनकम्प्लीट था वो आज कंप्लीट हो गया है और कारपेट भी तकरीबन रफ़ जो कारपेट है वो कर दी है और पब्लिक के लिए इसको खोल दिया है। तो अब जो लोग रवात या डीएचए से इस्लामाबाद की तरफ एक्सप्रेस वे को फॉलो करते हुए जाते थे उनके लिए जी सफ़र करना बड़ा आसान हो गया है। तो आप वीडियो में भी देखें। तो इंशाल्लाह इसके बाद कोई नेक्स्ट गुड न्यूज़ आती है आवाम के लिए तो फिर हम आपको बताएंगे। जब तक के लिए जी अल्लाह हाफ़िज़।